गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स. सो प्रीवियसली वी डिड अबाउट द मेथड्स ऑफ सैम्पलिंग. ऑल द मेथड्स वी डिस्कस्ड. नाउ हियर इज कि वट एवर द डाटा इज बीइंग कलेक्टेड बाय द इन्वेस्टिगेटर बाय द सैम्पलिंग मेथड, वट आर द फैक्टर्स ऑन विच द रिलायबिलिटी ऑफ द सैम्पलिंग डाटा डिपेंड्स. सो हेयर वी आर डिस्कसिंग ऑल दीज फैक्टर्स. नंबर वन इज द साइज ऑफ सैम्पल. The reliability of the sampling depends upon the size of sample. If the size of sample is very much small, it means the sample is not able to represent the whole population, then the conclusion will not be very much reliable. It means that to take out the sample, size of sample must be appropriate so that the whole population could be represented. Second is depends upon the method of sampling. If the method of sampling is not simple and exhaustive, very complicated, and then it will not represent the whole population, then also the result will be not very much reliable. Next is ke bias of the correspondent and enumerator, means investigator or enumerator who is going to collect the sample. अगर वो पर्सनल बायसनेस यूज कर रहा है, पार्शियलिटी करता है, देन जो आपका रिजल्ट होगा दैट वुड नॉट बी वेरी मच रिलायबल. देन लास्ट इज द ट्रेनिंग ऑफ इन्यूमरेटर. रिलायबिलिटी ऑफ द सैंपल आल्सो डिपेंड्स अपॉन द ट्रेनिंग ऑफ इन्वेस्टिगेटर. इन्यूमरेटर एंड इन्वेस्टिगेटर सेम इज द पर्सन हु इज गोइंग टू कलेक्ट द डाटा बाय मेकिंग द सैंपल. So if this investigator or enumerator is not very much trained in the field of investigation, he is not aware about how to collect the data by making the sample, then he can make the wrong sample and the lack of reliability. So these are the factors on which the reliability of the sampling data depends. Now the last topic of the chapter is we are comparing here the census method and sample method, a comparison ki which one is more suitable in which circumstances. First we can discuss about the coverage ki dono methods ki coverage kaisi hai. In the census method an investigator collect the information, you know very well, of all the items of the population. For example, if we have the 50 students in our class of plus one commerce, then investigator will make a contact with the each and every student of the school of the class and collect the data. It means every item is being studied by the investigator. But in the sample method, only few items are taken from the universe and then the conclusion is made. So it means jo census method hai that has more coverage as comparative to the sampling method. Second is suitability. Census method is suitable when the area of investigation is small. Agar ek class hai, ek school hai, ek factory hai choti si, to ye aapka possible hai census method. Lekin अगर एरिया ऑफ इन्वेस्टिगेशन इज टू मच लार्ज, इफ यू वांटेड टू नो द क्रॉप प्रोडक्शन ऑफ द होल संगरूर फार्मर्स, तो लार्ज हो गया ना, देन द सैम्पलिंग मेथड इज नॉट वेरी मच सुटेबल. सॉरी, द सैम्पल मेथड इज सुटेबल बिकॉज वी हैव टू टेक आउट द सैम्पल फ्रॉम द होल यूनिवर्स एंड टू टेक द कंक्लूजन. देन एक्यूरेसी. एक्यूरेसी आपको सेंसस मेथड देता है देन द सैम्पल मेथड, क्योंकि सेंसस मेथड में ईच एंड एवरी आइटम ऑफ द पॉपुलेशन इज स्टडीड, वेयर एज लेस एक्यूरेसी एंड लेस रिलायबिलिटी इन द सैम्पलिंग मेथड. बट ऑन द अदर हैंड इफ देयर इज एरर देन दैट कैन बी इजीली रिमूव्ड इन द सैम्पलिंग मेथड, नॉट इन द सेंसस मेथड. देन नेक्स्ट इज कॉस्ट. सैम्पलिंग मेथड इज लेस एक्सपेंसिव देन द सेंसस मेथड बिकॉज in the census sampling method only some items are taken from the investigation population for the investigation, therefore the cost of investigation is less. Time consuming.
सैंपल मेथड जो है दैट इज द लेस टाइम कंज्यूमिंग एंड सेंसर मेथड टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम टू कलेक्ट द डाटा. नेचर ऑफ आइटम्स, सेंसर्स मेथड इज सूटेबल व्हेन द आइटम्स जो है पॉपुलेशन की वो डिफरेंट वैरायटीज की हैं. देयर इज वैरायटी ऑफ आइटम्स एंड देयर फोर इन्वेस्टिगेटर हैज टू कलेक्ट द डाटा फ्रॉम ईच एंड एवरी आइटम. मतलब इट इज डिफिकल्ट टू कलेक्ट द सैंपल, टेक आउट द सैंपल फ्रॉम द वैरायटी ऑफ आइटम्स. बट ऑन द अदर हैंड जो सैंपल मेथड है दैट इज वेरी मच सूटेबल व्हेन द पॉपुलेशन इज हैविंग सेम टाइप ऑफ आइटम्स, दैट इज द होमोजेनियस. वेरिफिकेशन, वेरिफिकेशन मतलब रिजल्ट को वेरीफाई करना. सेंसस मेथड में आप रिजल्ट वेरीफाई नहीं कर सकते, पॉसिबल ही नहीं है. क्यों? क्योंकि वो सारा आइटम्स मतलब हर एक आइटम के पास दोबारा से जाना पड़ेगा, उनके पास दोबारा कॉन्टेक्ट करना पड़ेगा, तो उससे ज्यादा ह्यूज एक्सपेंसेस एंड इट इज डिफिकल्ट टू रिपीट द होल प्रोसेस. वो बहुत ही एग्जॉस्टिव हो जाता है. लेकिन सैंपल इंफॉर्मेशन इजीली बी वेरीफाइड. क्यों? क्योंकि आपने 50 में से 5 बच्चों का सैंपल लिया है. अगर आपको लगता है कि ये रिजल्ट ठीक नहीं है तो वो 5 बच्चे यू कैन अगेन टू बी वेरीफाइड. वो सैंपल आप दोबारा से वेरीफाई कर सकते हो कि कहां से यू कैन फाइंड आउट योर एरर. ठीक है. सो देयरफॉर वेरिफिकेशन इज पॉसिबल, वेरिफिकेशन ऑफ द डाटा इज पॉसिबल इन द सैंपल मेथड बट नॉट इन द सेंसस मेथड. सो इन समराइज फॉर्म इन द शॉर्ट व्हाट वी कैन से कि सैंपल मेथड ऑफ स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेशन इज जनरली प्रेफर्ड देन द सेंसर मेथड बिकॉज दिस इज लेस एक्सपेंसिव. इन टर्म्स ऑफ टाइम भी कम लगता है, मनी भी कम है, एफर्ट्स भी कम है. ठीक है. However, for the successful application of the sample method, it is very much as necessary the sample items represent the whole population. ये जरूरी है कि अगर आप सैंपल ले रहे हो तो वो सैंपल ऐसा होना चाहिए कि वो सारी आपकी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करे. सो दिस इज द कंपेरिजन देन बिटवीन द सेंसस एंड सैंपल मेथड. सो आफ्टर दिस वी आर एबल टू कम्प्लीट द चैप्टर that we have discussed here, the census method, all the sample methods, their comparison and the factors related to the this suitability for the statistical. Then you can read all these MCQs. Census method is suitable for that the investigation in which size of population is large, high degree of accuracy is not required, there is wide diverse items you can do. Similarly, all these you can do. Census method is suitable for that investigation when the size of population is large, वो नहीं हो सकता. High degree of accuracy हम census से नहीं मिलती. And it is suitable when the population is having the variety of items. It means this is the accurate answer. Which of the following method is used for the estimation of population in country? हम population में कौन सा method करते हैं? Census method after every 10 years. अब 2011 में हुआ था, अब 2020 की census जो है वो going to be collected कर रहे हैं. इकट्ठे 2021 में हमारे पास census of population आ जाएगा. Then reliability of the sampling depends. कौन कौन से factors अभी हमने discuss किए हैं? साइज ऑफ सैंपल, मेथड ऑफ सैंपलिंग, ट्रेनिंग ऑफ इनमोरेटर, ऑल ऑफ दी, ऑल दीज फैक्टर्स आर रिलेटेड टू इट. सिमिलरली फॉर ड्राइंग द लॉटरी, मतलब रैंडम में जो हम लॉटरी निकालते हैं तो वो कौन सा मेथड है? दैट इज द रैंडम सैंपलिंग. रैंडम में ही हम क्या करते हैं? लॉटरी सिस्टम यूज करते हैं. देन पर्सनल बायस कब हो सकता है? पर्सनल बायस मतलब इन्वेस्टिगेटर अपना किसी को फेवर कब दे सकता है? इन द रैंडम सैंपलिंग, प्रपोजिव सैंपलिंग, स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग और कोटा सैंपलिंग. कोटा सैंपलिंग में ज्यादा पॉसिबिलिटी है क्योंकि वहां पे उसने अपने फ्यू आइटम्स आर टेकन फ्रॉम द ईच ग्रुप, दैट इज हिज ओन चॉइस. देन विच ऑफ द फॉलोइंग फैक्टर्स आर कंसिडर्ड व्हेन द कंपैरिजन बिटवीन द सैंपल एंड सेंसस मेथड इज मेड? एरिया ऑफ सर्वे हो सकता है, कॉस्ट ऑफ कलेक्शन तो हो सकता है, ये भी ठीक है. देन एक्यूरेसी ऑफ डाटा, दैट इज ऑल्सो
all of these. Then come to the last, under random sampling, each item of the universe. Random में क्या होता है कि हर एक आइटम को चांस बराबर मिलता है या नहीं मिलता, इक्वल चांस, अनइक्वल चांस, जीरो चांस, ना मिलते, इक्वल चांस मिलता है. क्योंकि अगर हमारे पास 50 स्टूडेंट्स हैं तो 50 के 50 हमने एक बॉक्स में उनका रोल नंबर डाल दिए और किसी का भी है जो स्लिप आउट हो सकती है टू मेक अ सैंपल. इट मीन्स ऑल द स्टूडेंट्स दे आर गिवन द इक्वल चांस अंडर द रैंडम. सो दीज एक्सरसाइज यू हैव टू डू. ओके, बाय बाय.